अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। तो आप देख रहे हैं पंजाबी पाकिस्तानी यूट्यूब चैनल। तो आज हमने सोचा कि हमारी मकई निकल रही है तो हम आपको उसका विज़िट कराएंगे और हमारी वीडियो लास्ट तक देखें और वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। अस्सलामुअलैकुम भाईजान। तो असीं हुण इस टाइम पहुँच चुके हैं तो तुहानूं इत्थे विखावांगे कि मक्की दी फसल दे किस तरह दाने निकाले जाते हैं। तो इस टाइम थैले भरवाई कर रहे हैं।
पर कैसी लगी साड़ी तुहानू वीडियो, तो इस तरह की वीडियो वेखण वास्ते साडा चैनल वेखते रहो, पंजाबी पाकिस्तानी चैनल।